नमस्ते दोस्तों। आज हम आपके लिए एक रामबाण उपाय लेके आए हैं। अगर आपको बार बार ठंड लगती है, ठीक नहीं होती है, तो आपको 11 किशमिश, 11 काली मिर्च और 5 बादाम को भिगोकर छील लेना है। रात को सोने से पहले 1 चम्मच 25 ग्राम मक्खन में मिलाकर खाना है। ऐसा महीनों तक करें और आपकी ठंड और जुकाम हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। यह प्राकृतिक उपाय आपके शरीर को गर्मी और ऊर्जा प्रदान करता है, सर्दी और जुकाम से छुटकारा दिलाने में मदद करता है और आपकी आम तौर पर जो ठंड लगने की समस्या को दूर कर सकता है।